الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده والرسول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
কহমি দুমঝি ইয়া মুআল্লিমা ইব্রাহিম আল্লিমনি ইয়া মুফাহিমা সুলাইমান ফাহিমনি আউযু বিল্লাহি সামিয়াল আলিম মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম ওয়া নুনাযযিলু মিনাল কুরআনি মা হুয়া শিফাউ ওয়া রাহমাত وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا صدق الله ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ سبحانہ و تعالی دی ذات واسطے بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء رہبر و رہنما آمنا دے لال شیما دے ویر رب دے حبیب میرے اور تساں دے دلاں دی بہار جناب محمد الرسول اللہ جڈا نبی اچھا اڈا درود بھی گج کے پڑھو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی واسطے اللہ مالک دا بہت بڑا احسان اور اس خالق دا بہت زیادہ شکر ہے کہ اس مالک نے سانو کثیر تعداد دے اندر وقت دے نال آ کے جمعہ پڑھن دی توفیق عطا فرمائیے میں دعا گو ہاں کہ عرشاں دے شاہا اے جننے بھی میرے دوست بزرگ دور دراز توں یا میری ماما پہنا چل کے آندے نے اللہ تو ساریاں دا اوناں قبول فرما اللہ اگر انہاں وچوں کوئی بیمار آندا ہے تے اللہ شفاواں عطا فرما اللہ کوئی مقروض ہے تے قرضے دور فرما اللہ کوئی بے اولاد آندا ہے تے نرینا تے سالے اولاد عطا فرما اللہ اے جیڑیاں جیڑیاں نیک دلی خواہشاں لے کے آندے نے اللہ ساریاں ہی پوریاں فرما دے اللہ اے گرمی دے اندر روزے رکھ کے تیرے گھر اندر اول وقت تے آئے نے اللہ تو اینا ساریاں دیاں دلی مراداں پوریاں فرما دے قبولیت دا ویلا ہوندا ہے جمعے دی گھڑی قبولیت دی گھڑی ہے اور تساں نے اشتہار تے اج دا موضوع پڑھیا کہ قرآن نبی کے سینے پر اے جڑا قرآن ساڈے کول آیا ہے اے قرآن کیویں آیا ہے اے قرآن کی لے کے آیا ہے اے قرآن کتھے آیا ہے اے قرآن کیوں آیا ہے اے قرآن کیڑی جگہ تے آیا ہے اے قرآن کدے اتے آیا ہے اے قرآن کنا واسطے آیا ہے کیڑے دن آیا ہے یا کیڑی رات آیا ہے اے قرآن آیا تے کیڑے مہینے اندر آیا ہے سارا کو جی آپا قرآن کو لو پوچھ لینے آن قرآن تو آیا ہے تے کیویں آیا ہے کی لین آیا ہے ویرے او ایک گل یاد رکھے آجے انسان دا جسم بنے ہے نا
इंसान दा जिसम दोवां चीजां ते मुश्तमिल जे, दोवां चीजां ते ऐ इंसान दी बाडी ऐ इंसान दा वजूद दोवां चीजां ते मुश्तमिल ए, एक ऐ जिसम ए ते दूसरी एदे विच रूह ए। दो चीजां ने, जिन्नी देर तक जिसम ते रूह दोवें चीजां मिलनगियां नहीं कामल इंसान नहीं बनेगा। बल्कि अगर रूह ना होए ते लोग मैयत क्या करदे ने। जदों जिसम ते रूह दोवें होणगे आवाज खोल, उदों फिर कामल इंसान बनेगा। ते लोगो ऐ जिहड़ा साडा वजूद है, ऐ जिहड़ा साडा जिसम है, ए अल्लाह ने मिट्टी चो ही बनाया है, ते दी खुराक भी अल्लाह ने मिट्टी चो ही पैदा कीती है। ए जिसम बनिया ते मिट्टी विचों, और ए दी खुराक भी अल्लाह ने बनाई है ते ओ भी मिट्टी विचों ही अल्लाह ने बनाई है। ते दूसरे नंबर ते रूह है, रूह की चीज है, रूह आसमान तो आई है, ते अल्लाह ने रूह दी गजा भी आसमान तो ही नाजल कर दिती है। बड़िया याद रखने वाली गल्लां ने, जिसम मिट्टी का बनिया, एदी खुराक भी अल्लाह ने मिट्टी चो ही पैदा कीती है। तुसा कहने जी किथे लिखे है, सानू किवें पता लगेगा कि वाकई ही जिसम मिट्टी का बनिया है, अपने कोलों गल नहीं करता। ए अल्लाह दा कुरान है, उतले स्पीकर बंद करो। ए अल्लाह पाक दा कुरान है, ते 15वां पारा जे लोगो, इथे अल्लाह ने फरमाया कि कुरान आया शफा बन के आया। अगे अल्लाह पाक ने 18वें सिपारे दे अंदर सूरा मोमिनून दे अंदर अल्लाह पाक फरमांदे ने, मोमनो ओए लोगो, ओए इंसानो, तुहानू मैं पैदा कीता ते कादे तो कीता। अल्लाह फरमांदे ने, वाला कद खलकनल इंसान मिन सुलालति मिन तीन। अल्लाह फरमांदे ने, वाला कद खलकनल इंसान मिन सुलालति मिन तीन ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مزغة فخلقنا المزغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين। अल्लाह फरमांदे ने, वाला कद खलक नल इंसान मिन सुलालति मिन तीन। अल्लाह फरमांदे ने, मैं इंसान नू बनाया ए ते मिट्टी दा बना छड्या ए। मैं इंसान नू पैदा कीता ए ते मिट्टी विचों पैदा कीता ए। लोगो अगर इंसान दा जिस्म रब ने मिट्टी दा बनाया, फिर एदे वास्ते खुराक भी अल्लाह ने मिट्टी चो ही बना दिती है। एदे वास्ते खुराक दा बंदोबस्त भी अल्लाह ने मिट्टी चो ही कर दिता है। तुसा कहना किथे लिखिया, पारा पहला निकल आया। अल्लाह फरमांदे ने, अल्लज़ी जाला लकुमुल अर्ज़ा फिराशम वस्समा बिनान व अंज़ल मिनस समाइ माअन फअखरज बिही मिनस समराति रिज़्क़न लकुम फला तजअलू लिल्लाहि अंदादं व अंतुम तअलमून। तर्जमा की
तर्जमा किए कलेजे ते लिख के ले जा। अल्लाह फरमांदे ने अल्लज़ी जअललकुमुल अर्ज़ा फिराशन, अल्लाह ओ जिन्ने जमीन नु बिछौना बना दिता है मेरे वल तक, अल्लाह ओ जिन्ने जमीन नु फर्श बना दिता है, जिन्ने जमीन नु तेरे वास्ते बिछौना बना दिता है। वसमा अबिनान, ते आसमान नु छत बना दिता है, किड्डा अल्लाह ए जमीन नु तेरे वास्ते फर्श बनाया है, जमीन नु तेरे वास्ते बिछौना बनाया है, ते आसमान नु तेरे वास्ते छत बना दिता है। वअंजला मिनस समाइ मान, अल्लाह ने फिर आसमान तो बारिशां नाजल कीतियां ने, आसमान तो पानी नाजल कीता है। फअखराजा बिही मिनस समराति रिज़्क़लकुम, अल्लाह ने आसमान तो बारिशां नाजल कीतियां ने, आसमान तो बारिशां बरसाइयां ने, आसमान तो पानी नाजल कीता है, जिदे नल जमीन नरम हो गई है। फिर जमीन दे विचों अल्लाह ने अंगूरियां पैदा कर दीतियां ने। फअखराजा बिही मिनस समराति रिज़्क़लकुम, जदों जमीन नरम होई है, जमीन च अंगूरियां पैदा होईयां, जिन्नों तेरा रिज़्क़ बना दिता गया है, जमीन च अंगूरियां पैदा होईया, ओनू तेरा रिजक बना दिता गया है। फला तजालो लिल्लाहि अंदादा व अंतुम तालमून, पता लगा इंसान मिट्टी दा बनया, ओदी खुराक भी मिट्टी च ही रब ने बना दिती है। इंसान बनिया भी मिट्टी दा ही, एदी खुराक दा बंदोबस्त भी अल्लाह ने मिट्टी विचों ही कर दिता है। आउन वेखना दूसरा मुकाम है कि ऐ जड़ी रूह साडे जिस्म दे अंदर है, ए रूह भी आसमान तो आई है, एदी खुराक भी अल्लाह ने आसमान तो ही नाजल कर दिती है। किथे लिखे 18वां पारा है, ते सूरा फुरकान है, अल्लाह फरमांदे ने तबारक الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا, अल्लाह पाक फरमांदे ने किड्डी बाबरकत ज़ात है जिन्ने अपने बंदे ते कुरान नाजल कीता है। की कीता है? ए कुरान नाजल कीता है, ए हक ते बातल विच फर्क कर देन वाली चीज है। ए कुरान रब ने नाजल कीता है, ए हक ते बातल अंदर फर्क कर देंदी है। लोगो पता लगा के जिस्म अल्लाह ने जमीन मिट्टी दा बनाया है, एदी खुराक भी अल्लाह ने मिट्टी चो पैदा कीती है, ए रूह रब ने समान तो भेजा है, ते एदियां गजावां भी रब ने कुरान बना के आसमान तो ही नाजल कर छड़ी ने। वेखना हुन कुरान चीज की है, कुरान किवें आया, कित्थों आया, पूछना चाहिए ना। बंदा किते मेहमान जू चला जाए, असि ओनू पूछने आ जनाब तेरा तारफ की है, कित्थों आया है, किवें आया है, कित्थों दे रहन आला है, की लैन आया है। असीं जो सारियां गल्लां पुछने आ, ते ऐ जिहड़ा कुरान रब दा साडे कोल आया है, मेरा दिल करदा मैं एदे कोलों वी पुछ लवां, ओए कुरान तू किवें आया है, कित्थों आया है। कुरान दा तारफ कुरान दी जुबानी, मैं कुरान कोलों पुछना चाहना वां, ओए कुरान तू केड़े शहर विच आया है। कुरान बोलिया वती وَالزَّيْتُونَ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ, ਓਏ ਲੋਗੋ ਕੁਰਾਨ ਆਂਦਾ ਏ ਮੈਂ ਆਇਆ ਵਾਂ ਤੇ ਬਲਦੇ ਅਮੀਨ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਵਾਂ, ਮੱਕੇ ਅਮਨ ਅੰਦਰ ਅਮਨ ਵਾਲੇ ਸ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਵਾਂ। ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਤੇ ਮੱਕੇ ਅੰਦਰ ਏ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਵਾਂ ਕੁਰਾਨ ਤੂੰ ਆਇਆ ਤੇ ਮੱਕੇ ਅੰਦਰ ਏ, ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਕੀ ਏ?
कुरान आंदा है। लोगो कुरान अपना नाम खुद दसदा है। अल्लाह दा कुरान आंदा मेरा नाम पुछन वाले आ बल हो आ कुरान मजीद मेरा नाम ते कुरान मजीद पता लग गया आया मक्के अंदर एदा नाम कुरान है। ओए कुरान सानू ए ते दसना हुण ते तू दुनिया ते आ गया है जदों दुनिया ते नहीं सै आया दुनिया ते आन तो पहला पहले आसमान ते भी आन तो पहला तू हैगा किथे सै। कुरान आंदा है फी लोहिम महफूज। ओए लोगो कुरान आंदा मैं दुनिया ते आन तो पहला पहले आसमान ते आन तो पहला मैं लोहे महफूज अंदर सा। लोहे महफूज विचों अल्लाह ने एक बारी सारा कुरान ही पहले आसमान ते नाजल कर दिता है। फिर जिवे जिवे लोड़ां पैंदियां गईयां ने जबरील लैके मेरे महबूब ते आंदे गए ने। पहले सारा कुरान लोहे महफूज दे विचों पहले आसमान ते नाज़िल होया पहले आसमान तो अगे दुनिया ते कुरान आया। जिवें जिवें लोड़ां पैंदियां गईयां रब जबरील दे जरिए कलदा गया है पता लगा आया मक्के अंदर नाम कुरान है। पहले लोहे महफूज अंदर सी अगे मैं कुरान कोलों पुछना वा ओए कुरान तू आपे ही आ गया है कि तैनू किसे कल्या भी है क्या आपे ही आया है या कि तैनू कोई कलन वाला भी है वे। कुरान आंदा है वा इन्ना हो ला तंजीलो रब्बिल आलमीन। कुरान आंदा मैं आपे नहीं आया वा मैनू ते रब्बुल आलमीन कलान वाले ने रब्बुल आलमीन मैनू भेजन वाले ने मैं आपे नहीं आया। अगे मैं कुरान कोलों पुछना वा मैं कुरान कोलों सवाल करना वा ओए कुरान कल ते रब ने तैनू दिता है पर ए दसना आया किवें वे तैनू लैके कौन आया है। ते कुरान बोलिया ते आंदा की है वा नाजा लाफी है रोहुल अमीन। कुरान आंदा मैनू जिब्रील लेके आया है मैनू रोहुल अमीन लेके आया है। हुण मैं कुरान नू पुछना वा कुरान तू आया केड़ी जुबान अंदर है आखर तेरा जेड़ा भी मेहमान आवे ओदी जुबान दा भी ते पता होना चाहिदा है। कुरान आया केड़ी जुबान अंदर आया है कुरान आंदा है बिलिसान अरबी मुबीन। कुरान आंदा मेरी जुबान अरबी है। कुरान तैनू रब ने पंजाबी च क्यों नहीं कल्या तैनू रब ने उर्दू च क्यों नहीं कल्या पश्तो ते फारसी अंदर क्यों नहीं कल्या तू अरबी जुबान अंदर क्यों आया है। कुरान आंदा है मैं अरबी जुबान अंदर इस वास्ते आया वा मैं इस वास्ते अरबी जुबान अंदर आया वा ताकि लोगां नू समझ आ जाए क्यों कुरान अरबी अंदर आया है। मेरे पैगंबर दी जुबान भी अरबी है मक्के वालियां दी जुबान भी अरबी है ताकि उन्हां नू समझ आ जाए उन्हां नू पता लग जाए कुरान की लेके आया। हुण मैं कुरान कोलों पुछना वा ओए कुरान आया केड़े महीने अंदर है क्या तू रजब अंदर आया है क्या तू शबान अंदर आया है क्या तू ज़िलहज्जा अंदर आया है। कुरान बोलिया ते शहर रमजान लजी उन्ज़िला फीहिल कुरान शहर रमजान लजी उन्ज़िला फीहिल कुरान। कुरान आंदा है मैं आया ते रमजान दे महीने अंदर आया वा
ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਤੇ ਮੈਂ ਮੌਜੂ ਰੱਖਿਆ ਰਮਜ਼ਾਨ ਅੰਦਰ ਕਿ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਬੜਾ ਗਹਿਰਾ ਤਲਕ ਏ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਇਆ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਤੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਏ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਵਾ ਓਏ ਕੁਰਾਨ ਕਿਆ ਤੂੰ ਦਿਨ ਨੂੰ ਆਇਆ ਏ ਜਾਂ ਕਿ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਇਆ ਏ ਅਗਰ ਦਿਨ ਨੂੰ ਆਇਆ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਦਿਨ ਆਇਆ ਜੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਇਆ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਰਾਤ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਏ ਕੁਰਾਨ ਆਂਦਾ ਇੰਨਾ ਅਨਜ਼ਲਨਾਹੁ ਫੀ ਲੈਲਤਿਲ ਕਦਰ ਅਨਜ਼ਲਨਾਹੁ ਫੀ ਲੈਲਤਿਲ ਕਦਰ ਵਮਾ ਅਦਰਾਕਾ ਮਾ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰਿ ਖੈਰੁਮ ਮਿਨ ਅਲਫਿ ਸ਼ਹਰ ਤਨਜ਼ਲੁਲ ਮਲਾਇਕਤੁ ਵਰੂਹੁ ਫੀਹਾ ਬਿਇਜ਼ਨਿ ਰੱਬਿਹਿਮ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ الْفَجْرِ قرآن آندا اے میں دن نو نہیں آیا وا میں رات نو آیا وا او رات بھی عام نہیں ہے جیڑی رات اندر میں آیا وا او تے لیلۃ القدر دی رات اے او رات بھی عام نہیں ہو قرآن آندا جیڑا بندہ اس رات نو جا ਕੇ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਅੱਲਾ ਉਹਦੇ ਨਾਮਾ ਮਾਲ ਅੰਦਰ 83 ਸਾਲ ਤੇ 4 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਸਵਾਬ ਵੀ ਲਿਖ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਇਹ ਤੇ ਮਹੀਨਾ ਹੀ ਬੜੀਆਂ ਕਿਸਮਤਾਂ ਵਾਲਾ ਇਹ ਤੇ ਮਹੀਨਾ ਹੀ ਬੜੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਵਾਲਾ ਇਹ ਤੇ ਮਹੀਨਾ ਹੀ ਬੜੇ ਮੁਕਾਮ ਵਾਲਾ ਏ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦਿਨ ਵੀ ਬਰਕਤਾਂ ਵਾਲੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਤਾਂ ਵੀ ਬਰਕਤਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਘੜੀਆਂ ਹੀ ਬਰਕਤਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਲੋਕ ਇਸ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਸ਼ਾਨਾਂ ਤੇ ਕੀ ਫਜ਼ੀਲਤਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਪੜਿਆ ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਨਬੀ ਜਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਉੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਦਰੂਦ ਪੜੋ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਤੂੰ ਦਰੂਦ ਪੜਨਾ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਚ ਠੰਡ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਏ ਮੇਰਾ ਕਲੇਜਾ ਠਰ ਜਾਂਦਾ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਫਿਰ ਦਰੂਦ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਕੀ ਏ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਉਲੰਬੀਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਓਏ ਮੇਰੇ ਉਮਤੀਆ ਹਰ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਦਰੂਦ ਹੀ ਪੜਦਾ ਰਿਹਾ ਕਰ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣ ਦੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਨਹੀਂ ਪੈਣਗੀਆਂ ਰੱਬ ਆਪ ਹੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗਾ ਓਏ ਲੋਗੋ ਦਰੂਦ ਦੀਆਂ ਫਜ਼ੀਲਤਾਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਤੇ ਜੁਮਾ ਲੰਘ ਜਾਏਗਾ ਅੱਗੇ ਸੁਣਨਾ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਓਏ ਕੁਰਾਨ ਕਿੱਥੇ ਆਇਆ ਆਂਦਾ ਮੱਕੇ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਕੱਲਿਆ ਦਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਕੱਲਿਆ ਮੈਂ ਆਨਾ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੌਣ ਆਇਆ ਆਂਦਾ ਰੂਹੁਲ ਅਮੀਨ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਆਨਾ ਕੁਰਾਨ ਕਿਹੜੇ ਮਹੀਨੇ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਵਾਂ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿਹੜੀ ਰਾਤ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਏ ਕੁਰਾਨ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਦੀ ਰਾਤ ਅੰਦਰ ਆਇਆ ਵਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇਰੇ ਆਉਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਕੀ ਏ ਕੁਰਾਨ ਤੂੰ ਆਇਆ ਕਿਉਂ ਏ ਕੁਰਾਨ ਨਬੀ ਕੇ ਸੀਨੇ ਪਰ ਕੁਰਾਨ ਤੂੰ ਆਇਆ ਤੇ ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਏ ਕੁਰਾਨ ਤੂੰ ਆਇਆ ਤੇ ਕੀ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬੋਲਿਆ ਆਂਦਾ ਵਾਨੂ ਨਜ਼ਿਲੁ ਮਿਨਲ ਕੁਰਾਨੀ ਮਾ ਹੁਵਾ ਸ਼ਿਫਾਉ ਵਰਹਮਤੁਲ ਲਿਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਕੁਰਾਨ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਆਇਆ ਵਾਂ ਤੇ ਮੋਮਨਾ ਲਈ ਸ਼ਿਫਾ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਵਾਂ ਕੁਰਾਨ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਆਇਆ ਵਾਂ ਤੇ ਮੋਮਨਾ ਲਈ ਸ਼ਿਫਾ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਵਾਂ ਮੋਮਨਾ ਲਈ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ ਵਾਂ ਓਏ ਲੋਗੋ ਫਿਰ ਕੁਰਾਨ ਕਿੰਨਾ ਸ਼ਿਫਾ ਏ ਕੁਰਾਨ ਅੰਦਰ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸ਼ਿਫਾਵਾਂ ਨੇ ਅਵੇਖਣਾ ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਸਹਾਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਸਈਦ ਖੁਦਰੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਬੁਖਾਰੀ ਅੰਦਰ ਰਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ ਏ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਸਈਦ ਆਂਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਾਫੀ ਸਹਾਬਾ ਨਾਲ ਨੇ ਇੱਕ ਕਾਫਲਾ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਚਲਦਿਆਂ ਚਲਦਿਆਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਰਾਤ ਪੈ ਗਈ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਰਾਤ ਪੈ ਗਈ ਏ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਏ ਓਏ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਓ ਸਾਨੂੰ
रात रख लवो। ओए पिंड वाले सानू रात रह लैन दियो ते सानू खाना भी दे दियो पीना भी दे दियो साड़ियां मेहमान नवाजियां कर दवो। इना पिंड वाले आख्या मौलवी ओ निकल जाओ निकल जाओ असि तुहानू रात नहीं रखांगे साडे वा कोल तुहाडे लई कुछ नहीं हैगा कोई खान नू नहीं देंगे पीन नू भी नहीं देंगे निकल जाओ असि रात नहीं रखांगे। अबू सईद बयान करदे ने असि जंगल अंदर चले गए ओथे असि पड़ाओ डाले ते रात गुजारदे पए आं अल्लाह दियां करनियां ऐसियां होईयां अद्धी को रात दा वेला उन्हां पिंड वालियां दे सरदार नू सप लड़ गया वडेरे सरदार ते नंबरदार नूं सप लड़ जांदा है। बुखारी अंदर लिखिया है उन्हां अपने दम आले ते टूने आले ते मंत्रां जंतरां आले बड़े सद्दे ने ते लेकिन आराम नहीं आंदा ओदी दर्द वधदी जा रही है। उन्हां चो एक बोलिया यार जड़े रात अपने कोल आए सन उन्हां दा पता करो एथे किते सज्जे खब्बे ही डेरा लाया होएगा। ओ सारे मौलवी बंदे सन नेक नेक लगदे सन पता करो उन्हां विचों कोई दम कर लैंदा होवे। एक बंदा भजिया भजिया गया है जाके एक सहाबी नूं उठा लिया अबू सईद खुदरी ने आके कोई होर है एक सहाबी नूं उठा लिया सहाबी नूं उठा के आंदा यार साडे सरदार नूं सप लड़ गया दर्द नाल मरदा पिया पीड़ नाल पिटदा पिया यार तेरी मेहरबानी जे तुहाडे विचों कोई दम कर लैंदा है ते जाके साडे सरदार ਨੂੰ ਦਾਮੀ ਕਰ ਦੇਵੋ ਤੇ ਸਿਆਬੀ ਆਂਦਾ ਵਾਹ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਰਾਤ ਤੇ ਰੱਖੀ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਭੱਜਿਆ ਆਇਆ ਦਮ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਦਮ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਪਰ ਹੁਣ ਮੁਫਤੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਬੁਖਾਰੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਜੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਹਦੀਸ ਸਿਆਬੀ ਨੂੰ ਵੀ ਗੁੱਸਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਖਾਵਣ ਲੱਗਿਆ ਖਵਾਵਣ ਲਈ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਮੌਤ ਪੈ ਗਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਭੱਜਿਆ ਆਇਆ सियाबी आंदा दम करांगा जरूर करांगा पर मुफ्ती नहीं करांगा। वो आखन लगा चल यार जो आखेगा तैनू दे देंगे हत्ता के बाद आंदे ने ती बकरियां मुक गई सियाबी आंदा मैं ती बकरियां लवांगा। बाद ने लिखे है बुखारी अंदर लिखे है कि कुछ बकरियां दे नाल ओदा मुआवजा तय हो गया तैनू इनिया बकरियां देंगे। सियाबी चला गया जाके दम कीता है अल्लाह ने शिफावां दे दितियां ने सियाबियां दा लियो भी बकरियां बकरियां अगे लाइया ते सुद्दा सहाबा दे कोल आ गया ओथे आमिना दे लाल भी मौजूद ने सहाबा भी ने मेरे आका दे यार सहाबा ओ कोई साडे वर्गे ते हैगे भी नहीं सन जेड़ी आवे ते आन दियो जेड़ी आवे ते हड़प कर दे जाओ नहीं नहीं सहाबा दा ईमान सी एवें ते अल्लाह ने नहीं आखिया फाइन आमनो बिमिसली मा आमन तुम भी फका देता दो। और यार मेरा दिल कर दे मैं पूरे जुमे च इको आयत ही पढ़ी जावा फाइन आमनो बिमिसली मा आमन तुम भी फका देता दो। अल्लाह ने फरमाया ईमान वालेओ तुहाडे ईमान दा मुल ओदो पवेगा जदों नबी दे यारां वरगा होएगा। पहले साबा वर्गा ईमान बनाओ हुण नाल दे साबा कहन लगे यार आपां बकरियां ते तू ले आया है पहले उन नबी नूं पुछ ले जायज वी ने के नजायज ने चल पहले नबी नूं ते पुछिए नबी पाक कोल आए ने आके सारी गल सुनाइए ते आका फरमांदे ने मेरे सियाबी दस ना की पढ़ के दम कीता सही दम भी ते बड़े ने आका फरमांदे ने की पढ़ के दम कीता ई आंदा सोनियो होर ते कुछ नहीं पढ़िया कली फातिहा पढ़ के ही दम कर दिता ए अल्लाह ने शिफावां ही दे दितियां ने कली फातिहा पढ़ के ही दम कर छड़े ने आका फरमांदे ने अगर तैनू शक इना बकरियां अंदर ते इना विच मुहम्मद दा हिस्सा भी रख लवो अगर तैनू शक ते मेरा हिस्सा भी रख लवो। लोगो पता लगा कुरान आया ते शिफा बन के आया आ सुन एक हदीस और सुन ले मेरे तेरे पाक पैगंबर जनाबे मोहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे एक यार बयान करदा है, आंदा मैं एक इलाके दे विचों गुजरिया जा रहा वा मैनू उस पिंड दे लोगां ने आख्या यार साडे पिंड अंदर एक बड़ा उच्चा लम्मा नौजवान है ते ओ पागल हो गया है, ओदा दिमाग ही खराब हो गया है, आ ना यार ओनू दम ते कर दे। सहाबी आंदा मैं चल पैना वा, मैं जाके वेख्या हैगा ते उच्चा लम्मा नौजवान है, सोना नौजवान है, कड़ियल जवान है, पर संगलां दे नाल बन्या होया, उंदे हाथ पैर संगलां नाल जकड़े होए ने। मैं वेख के हैरान हो गया ते सियाबी बयान करदे ने, मैं उस पिंड अंदर फिर तीन दिन रहा वा ते सुबह शाम फातिहा पढ़ के ही दम करदा रहा वा, ते तीसरा दिन होया मेरे अल्लाह ने शिफावां ही दे दित्तियां ने। ओए बीमारो नुस्खा याद कर लो, अगर ने बीमारियां लग गईया ने ते अल्लाह दियां मर्जियां ने, फातिहा पढ़नी शुरू कर दे, दिन भी पढ़ रात भी पढ़ उठता भी पढ़ बैंदा भी पढ़, हर वेले फातिहा पढ़, ऐतल कुर्सी पढ़, सूरत बकरा दियां आखरी ऐतां पढ़, आखरी कुल पढ़, अल्लाह दी कसम उठा के कहना वा पढ़ना तेरा कम है, शिफावां देनियां मेरे रब दा कम है। पढ़ के ते वेखना असी ते पता जे की करने आ, दवाइयां लै लै के इलाज करवाना गुनाह नहीं, मतलब मेरे ते फतवा चाड़ी खले हो गुनाह नहीं, असी ते इलाज करवा करवा के थक जाने आ, फिर पता जे की आने, उन मौलवी कोल फूका मरवा के भी वेख ही लईए, बजदा नहीं ना। अल्लाह दे ने चलो जे वेखना ही ते फिर वेंदा ही रहंदा, तू जो वेखना तो वेदा ही रह मुड़, पक्का यकीन करके यार मैं आना किसे कोल जान दी भी लोड़ नहीं, तैनू फातिहा नहीं आंदी, पढ़ पढ़ के कीती जा दम ते मरीज नू पानी दम करके पियाई जा, अल्लाह शिफावां अता कर देगा। आ सुन, कुरान आया ते की लैके आया, कुरान आया ते किवें आया, लोगो कुरान आया ते पढ़न वास्ते आया, मुर्दे बख्शान वास्ते नहीं आया। असी ते ड्रामेबाजियां शुरू कर दितियां ने, जिंदगी अंदर पढ़ना नहीं, मरण तो बाद फिर कारियां दे ढिग ला छड़ने ने। ओए वीरो, अल्लाह दा वास्ता जे हाथ जोड़ के आ फकीर तुहाडी मिन्नत करता जे, अपने घर अंदर तर्जमा क्लास शुरू कर दे, अपने घर अंदर नाजरा क्लास शुरू कर दे, बहुता ना सही बहुता ना सही, एक ऐत ही रोजाना दी सारे जी पढ़ के सौ जया कर, अल्लाह तेरे घर ते रहमता कर देगा। अपनी जिंदगी अंदर कुरान पढ़िया कर, जिंदगी अंदर पढ़िया कर, आवेखना मेरे तेरे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कई यारे जिदा नाम जनाबे अबू हुरैरा ए रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, कईयां ने खेतियां बाड़ियां कीतियां, कईयां ने तजारतां कीतियां, कईयां ने आपो आप दे कम कीते, पर अबू हुरैरा कौन ए, इने नबी कोलों हदीसां याद कीतियां। ओ लोगो, 5374 हदीसां अबू हुरैरा नू जुबानी याद सन, सानू तो एक नहीं आती, अबू हुरैरा 5374 हदीसा याद आंदे हुंदे सी। ओए नबी दे यार, तुसा अपने अपने काम कीते, मैं नबी कोलो हदीसा याद कीतियां। एक दिन मेरे आका फरमांदे ने, ए गल भी पल्ले बन के लै जा, ओए वीरा ए फकीर दियां गल्लां पल्ले बन लै, अपनी नहीं करदा या रब दी कुरान दी करना या मुहम्मद दे फरमान दी करना वा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका फरमांदे ने, अबू हुरैरा कुरान पढ़िया कर, बहुता बहुता पढ़िया कर, हर वेले ही कुरान पढ़िया कर, अगर कुरान पढ़दिया ही मौत आ जाएगी ते तेरी कबर ते रोजाना 70,000 फरिश्ता बख्शिश दियां दुआवां करेगा। पढ़िया करो तुसी भी, तुहाडी ते भी 70,000 फरिश्ता आ जाएगा। लोगो कुरान आया ते हदायत बन के आया, कुरान आया ते शिफा बन के आया, जिन्ना ने कुरान सुनिया है
जिंदगियां बदल गईयां ने जिन्हां ने कुरान सुने आए जिंदगियां च इनकलाब बरपा हो गया है असदुल गाब अंदर लिखे आए तज़करा औलिया अंदर लिखे आए एक जमाने दा डाकू ते चोर बड़ा नामिनेट चोर एदे थानियां दे अंदर एदियां कचहरियां दे अंदर बड़िया मशहूरियां ने के फजैल जिथे मिल जावे नू कतल कर दे आजे हुकूमत दे कागज अंदर इश्तहारी है जिथे मिले कतल कर दे आजे एदे कतल दे आर्डर जारी ने अता के एक रात जंगल दे अंदर फिरदा नाल एक आबादी है मुसाफर लंगे जा रहे ने ते शामा पै रही ने आपस अंदर गल्लां करदे पे ने ओ यार जल्दी जल्दी निकल जाओ इथे रात पै गई फुजैल लुट लवेगा फुजैल निरा डाकू ही नहीं है डाकुआं दा भी सरदार है फुजैल निरा डाकू नहीं डाकुआं दा भी चौधरी बनिया होया ए लोग कहन लगे ओए साथियो जल्दी नाल निकल जाओ वरना फुजैल लुट लवेगा ए फुजैल लोगां दे माल दा भी डाकू है लोगां दियां इज्जतां दा भी डाकू है ओए लोगो फिर एक रात ऐसी आई है एक बीबी दे मकान ते चला गया है जाके उस बीबी नू बुराई दिया दावतां देंदा है आंदा मेरे नाल बुराइयां कर ले बीबी ने के ओ फुजैल नाल लड़दी है आंदी फुजैल मैं बदकारियां नहीं करांगी ओए फुजैल मैं बेहयाइयां नहीं करांगी ए फुजैल ओदे नाल लड़ पिया है आंदा नी बीबी चला फिर मेरा चैलेंज ही तैनू मैं के रात नू आवांगा फिर वेखांगा मेरे कोलों तैनू कौन बचा लवेगा ए चला गया दूजी रात होई है इन्हें अपने डाकू ना लेने इन्हें अपने बदमाश ना लेने ए फुजैल आ गया एक घर दी पौड़ी चुकी तो उस बीबी दे मकान नू ला दिती है पिछली रात दा वेला है जेड़े वेले ते अल्लाह भी फरमांदे ने ताता जाफा जनूब हम अनिल मजाजे याद उन रब हम खौफम व तमाम व मिम्मा रज़क ना पिछली रात का वेला ए फुजैल उस बीबी दे मकान नू पौड़ी ला के चढ़िया जा रहा मेरे वाल वेख ए पौड़ी ला के ते चढ़िया जा रहा उधरों एक अल्लाह दा वली निकलिया एक अल्लाह दा नेक बंदा निकलिया असदुल गाब अंदर लिखे है ए अल्लाह दे घर वाले जा रहे है तहज्जुद पढ़न वास्ते नफल पढ़न वास्ते अल्लाह दे घर वाले जा रहे है इन्हें वेखिया फुजैल पौड़ी ते चढ़िया जा रहा फुजैल ने सीढ़ियां लाइया ने पौड़ी ते चढ़िया जा रहा ते बाबा आंदा अगर मैं रोला पावा मैं कोई भी कम करा फुजैल दा मुकाबला नहीं नामिनेट जुए फुजैल दा मुकाबला मैं नहीं कर सकना वा फिर बाबे ने सोच सोच के उस अल्लाह दे वली ने ऐसा निशाना बन के तीर मारिया अल्लाह दी कसमे फुजैल दे कलेजे ते जा वजदा ए वली सोच सोच के बोलिया है आंदा अलम यानी निल्लज़ीना आमनो अंतक्षा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्ला कुरान दी आयत पढ़िए अलम यानी निल्लज़ीना आमनो ईमान आलिया दे दिल रब दे जिक्र कोलों डर गए होन ओए लोगो ऐसा निशाना बन के तीर मारिया ऐसा निशाना बन के तीर मारिया जांदे असर कर गया है ते फुजैल
ਪੈਰ ਪੌੜੀ ਤੇ ਖੜਾਏ ਤੇ ਆਂਦਾ ਆਲਮ ਯਾਨੀ ਨਿਲਜ਼ੀਨਾ ਅੰਤਖਸ਼ਾ ਆਲਮ ਯਾਨੀ ਨਿਲਜ਼ੀਨਾ ਆਮਨੋ ਅੰਤਖਸ਼ਾ ਕੁਲੂਬਹੁਮ ਲਿਜ਼ਿਕਰਿਲਲਾ ਓਏ ਬਾਬਾ ਉਹ ਵੇਲਾ ਆ ਗਿਆ ਫੁਜ਼ੈਲ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਗਿਆ ਏ ਇੱਕ ਐਬ ਸੁਣੀਏ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਦਲ ਗਈ ਏ ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਦਲੀਆਂ ਪਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪਾਰੇ ਸੁਣੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜੁਮਿਆਂ ਦੇ ਜੁਮੇ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਦਲੀਆਂ ਅਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਕਸਮਾਂ ਚੁੱਕਣ ਵਾਸਤੇ ਬਾਲੇ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਮੁਰਦੇ ਬਖਸ਼ਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਪਰੀ ਪਚੈਤੀ ਨਿਬੇੜਨ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਸਮਝਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਆ ਕੇ ਆਖਿਆ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਫਲਾਨੀ ਸੂਰਤ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਵਾ ਦੇਵੋ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਆਖਿਆ ਇਹ ਤਰਜਮੇ ਵਾਲਾ ਕੁਰਾਨ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਦੇਵਾਂ ਉਹ ਯਾਰ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਈਦ ਨੇੜੇ ਆ ਗਈ ਹੈ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰ ਦੇਣਾ ਵਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇ ਕੇ ਆਉਣਾ ਵਾ ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਈਦ ਦੇਣੀ ਜੇ ਜਿੱਥੇ ਕੱਪੜੇ ਦੇਣੇ ਜੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਤਰਜਮੇ ਵਾਲਾ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇ ਛੱਡੋ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਪੜੇਗੀ ਬੇਟੀ ਪੜੇਗੀ ਉਹਦੀ ਔਲਾਦ ਪੜੇਗੀ ਤੂੰ ਮਰ ਵੀ ਜਾਏਗਾ ਕਬਰ ਅੰਦਰ ਸਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਰਹੇਗਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਦਲਣਗੀਆਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਡਿਸ਼ ਜੋਗਾ ਟਾਈਮ ਏ ਫਿਲਮਾਂ ਜੋਗਾ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਕੰਜਰੀ ਤੇ ਮੁਜਰਿਆਂ ਜੋਗਾ ਟਾਈਮ ਏ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਜੋਗਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਸੁਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਿਆ ਫਜ਼ੈਲਾਂ ਦਾ ਬਾਬਾ ਫੁਜ਼ੈਲ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਗਿਆ ਏ ਉਵੇਂ ਥੱਲੇ ਲਥਾਏ ਪੌੜੀ ਚੁੱਕੀ ਤੇ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਿਆ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਫੁਜ਼ੈਲ ਕਿੱਧਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਐਸਾ ਇਨਕਲਾਬ ਆਇਆ ਫਜ਼ੈਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੰਦਰ ਫਜ਼ੈਲ ਨੇ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਏ ਫਜ਼ੈਲ ਦਿਨ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਂਦਾ ਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਂਦਾ ਹੱਦਾਂ ਕੇ ਰੋਂਦਿਆਂ ਰੋਂਦਿਆਂ ਬੈਤੁੱਲਾ ਅੰਦਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਬੈਤੁੱਲਾ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਤਵਾਫ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਏ ਨਾਲੇ ਆਂਦਾ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਮੁਆਫ ਕਰ ਦੇ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਮੁਆਫ ਕਰ ਦੇ ਸਿਸਕੀਆਂ ਲੈ ਲੈ ਕੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੁਆਫੀਆਂ ਮੰਗਦਾ ਓਏ ਲੋਗੋ ਤੂੰ ਵੀ ਮੁਆਫੀਆਂ ਮੰਗ ਲੈ ਅੱਜ ਕੀ ਰੋਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਡਰਿਆ ਅੱਜ ਹੀ ਡਰ ਜਾ ਅੱਜ ਹੀ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੁਆਫੀਆਂ ਮੰਗ ਲੈ ਤੇ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਕੇ ਬਾਕੀ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖ ਲੈ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਤੇਰੇ ਆਨ ਅੰਦਰ ਦੇਰਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਮੁਆਫ ਕਰਨ ਅੰਦਰ ਦੇਰਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਉਹਨੇ ਤੇ ਆਪ ਹੀ ਆਖਿਆ ਏ ਲਾ ਤੱਕ ਨਾ ਤੂੰ ਮੇਨ ਰਹਿਮਤ ਇਲਾ ਫੁਜ਼ੈਲ ਰੋਈ ਜਾਂਦਾ ਏ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਫੁਜ਼ੈਲ ਤਵਾਫ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਮਗਰ ਸਲਮਾਨ ਬਿਨ ਅਬਦੁਲ ਮਲਕ ਖਲੀਫਾ ਏ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਏ ਇਹ ਵੀ ਤਵਾਫ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਵੇਖਿਆ ਕੀ ਏ ਅੱਗੇ ਫੁਜ਼ੈਲ ਏ ਮਗਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਏ ਵਕਤ ਏ ਫੁਜ਼ੈਲ ਨੂੰ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਬਾਂਹ ਤੋਂ ਫੜ ਲਿਆ ਆਂਦਾ ਫੁਜ਼ੈਲ ਤੂੰ ਤੇ ਬੈਤੁੱਲਾ ਅੰਦਰ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਡਾਕੂ ਜੋ ਏ ਮੰਨਣ ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਫੁਜ਼ੈਲ ਬੈਤੁੱਲਾ ਚ ਆ ਜਾਵੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਫੁਜ਼ੈਲ ਤੂੰ ਤੇ ਫਿਰ ਬੈਤੁੱਲਾ ਅੰਦਰ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਏ ਫੁਜ਼ੈਲ ਆਂਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਾ ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਮੁਆਫੀ ਕਰ ਦੇਵੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਮੁਆਫੀਆਂ ਹੀ ਦੇ ਦੇਵੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਫੁਜ਼ੈਲ ਦੀਆਂ ਸਿਸਕੀਆਂ ਸੁਣੀਆਂ ਰੋਣਾ ਤੇ ਧੋਣਾ ਸੁਣਿਆ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਫੁਜ਼ੈਲ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਡਰ ਗਿਆ ਫੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਏ ਓਏ ਥਾਣੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਓ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਫੁਜ਼ੈਲ ਨੂੰ ਬਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਏ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਆਈਆਂ ਓਏ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸ਼ਾਵਾ ਜੇ ਤੂੰ ਫਜ਼ੈਲ ਨੂੰ ਮੁਆਫ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਏ ਮੈਂ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਨੇ ਵੀ ਮੁਆਫ ਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਏ ਫਿਰ ਫੁਜ਼ੈਲ ਰੋਈ ਜਾਂਦਾ ਏ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਕਤ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਫੁਜ਼ੈਲ ਮੰਗ ਲੈ ਉਹਨੂੰ ਜੋ ਮੰਗਣਾ ਏ ਆਖਰ ਤੂੰ ਡਾਕੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਚੋਰੀਆਂ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਗੁਜ਼ਰਾਨ ਕਿਵੇਂ ਚਲਾਏਗਾ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚਲਾਏਗਾ ਫੁਜ਼ੈਲ ਮੰਗ ਲੈ ਕੀ ਮੰਗਣਾ ਏ ਫੁਜ਼ੈਲ ਆਂਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਾ ਘਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾ ਮੰਗਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਗੱਲ ਜੱਚਦੀ ਨਹੀਂ ਘਰ ਆਉਂਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾਂ
मंगा तेरे कोलो गल बनदी नहीं। ए बादशाह फिर इसरार करदा ओए फजैल मंग ले की मंगना ही। फजैल आंदा कुछ नहीं। ए फिर इसरार करदा फजैल आंदा बादशाह वा सुन फिर मैं मंगन लगा ही जे लैके देने रब कोलों जन्नत ही लै दे। कैसी खाया पलटी है फजैल दी कैसा दिल ते मांझा मारिया फजैल ने। एक ऐत सुनी ते अल्लाह दी कसमे कलेजा हल गया। फुज़ैल आंदा जे लैके देनी आ ते जन्नत ही लै दे। बादशाह दियां सिसकियां निकल गईयां। आंदा फुज़ैल ए ते मैनू भी नहीं पता जन्नत मैनू ही रब देवेगा के नहीं देवेगा। कोई दुनिया दी चीज लैनी आ ते ले लै जन्नत दियां गरंटियां ते मैं नहीं दे सकदा। फिर ओ वेला आया फुज़ैल रब कोलो माफियां मंगदा रहा मंगदा रहा। एक दिन ओ भी आया फुज़ैल फौत हो गया दुनिया तो चला गया। फिर फुज़ैल नू नुआन वाले बयान करदे ने जदों असीं फुज़ैल लम्मिया फटे ते पाया है। फुज़ैल दियां माफियां रब नू इनियां चंगियां लगियां ने। फटे ते पिया फुज़ैल एवें लगदा सी जिवें साडे नाल हस हस के गल्लां ही करदा पिया है। ओए लोगो कुरान आया ते जिंदगियां बदलन वास्ते। आखरी एक दो हदीसा सुनो बात मुकाइए। मेरे तेरे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने लोगो कबर एक ऐसा घड़ा है एक ऐसी जगह है कबर ने किसे नु माफ करना नहीं जे करना। कबर दी मिट्टी ने सारिया नु ही खा जाना जे कबर दी मिट्टी सारिया नु ही मिलिया मेट कर देवेगी। हत्ता के हड्डियां भी गल जानगियां हड्डियां भी खत्म हो जानगियां। रीढ़ दी हड्डी दे विच एक मनकना जे आए ओ ही बाकी बचेगा। ओदे तो अल्लाह दोबारा इंसान नु बना देवेगा बाकी सारा इंसान ही खत्म हो जावेगा। लेकिन वीरा फतियाने अंदर रह वाले गिरदोनवा तो आन वाले आन कुरानो सुन्नत दया परवानिया नबी दे दीवानिया ऐ हदीस लिख के लै जान। आमीना दे लाल फरमांदे ने पांच जमातां ऐसियां ने जिन्नू कबर दी मिट्टी खावेगी नहीं। पांच किस्म दे ऐसे लोग ने ऐसियां पांच जमातां ने जिन्हां नूं कबर दी मिट्टी नहीं खावेगी। सोनियो महबूब ओ केड़ियां पांच जमातां ने ओ पे केड़े पांच लोग ने। आमीना दे लाल फरमांदे ने पहली जमात नबियां दी होएगी। नबियां दे जिस्म जिवें कबर अंदर ने ओवें कियामत नूं निकलणगे। कबर दी मिट्टी नबियां दा जिस्म नहीं खाएगी। दूजे नंबर ते आका फरमांदे ने सहाबा नूं भी कबर दी मिट्टी नहीं खाएगी। तीजे नंबर ते आका फरमांदे ने शोहादा नूं भी कबर दी मिट्टी नहीं खाएगी। चौथे नंबर ते अल्लाह दे वलियां नूं भी कबर दी मिट्टी नहीं खाएगी। नबियां नूं सहाबा नूं शोहादा नूं अल्लाह दे वलियां नूं कबर दी मिट्टी नहीं खाएगी। ए जिवें कबर अंदर जान ओवें क्यामत तक पै रहणगे। पंजवें नंबर ते जेड़ी जमात ओए वीरे आ तुसां कहना तेरा मौजू ते कुरान दी अजमत कुरान दे शान ते फजाइल ने तू ते कबर दी मिट्टी वल टुर पिया। हां हां मैं अपने मौजू ते या मैं आसे नहीं गया मैं किते लांबे नहीं गया। आ मैं पंजवीं गल अपने मौजू दी करन लगा वा। आमीना दे लाल फरमांदे ने पंजवीं जमात ओए पंजवां गिरोह ए जिन्हां नूं कबर दी मिट्टी नहीं खाएगी। ए कारिये कुरान ने ए कुरान दे हाफज ने जिन्हां नूं कबर दी मिट्टी नहीं खाएगी। आका फरमांदे ने जदों कारी फौत हुंदा ए जदों हाफज फौत हुंदा ए कबर अंदर जांदा ए अल्लाह कबर दी मिट्टी नूं ही टेलीफोन कर देंदे ने नहीं मिट्टीए तैनूं पता अज तेरे अंदर कौन आया ए इहनूं खावी ना इहदे जिस्म नूं पुछी वी ना। कबरां दी अल्लाह जिहदे सीने विच तेरा कुरान है ओनू मैं खा भी किवें सकनी आ।
शाना नी कुरान पढ़न दियां, ऐ शाना नी कुरान नू सिखन दियां, ऐ शाना नी कुरान दा इलम हासिल करन दियां। आ वेखना आखरी बात करके टाइम खत्म हो चलिया। लोगो जिन्ना कुरान सुनिया ते केड़ियां शाना नल कुरान आया भी सुन के लै जान। तो रात आईये ते माबद खाने अंदर, इंजील आईये ते माबद खाने अंदर, जबूर आईये ते माबद खाने अंदर। पहले जबरील आके दसदा सी अपनी इबादत गाह अंदर चले जाओ, रब दी किताबां लगी है, परवाह कुर्बान जावां अपने मदनी तो भी ते मदनी दे कुरान तो भी। और फिर मैं क्यों ना लोगों दियां फरमाइशां भी पूरियां कर दियां। ओ किस्मत वालियां मावां ने लोगो पुत्र जिन्ना दे कारी ने, किस्मत वालियां मावां ने लोगो पुत्र जिन्ना दे कारी ने। ओ पाप मुकदरा वाले ने बेटे पढ़ते जिन्ना दे बुखारी ने। ओ किस्मत वालियां मावां ने बेटे लोगो बेपुत्र जिन्ना दे कारी ने। ओ पाप मुकदरा वाले ने बेटे पढ़ते जिन्ना दे बुखारी ने। पर रख दे फरिश्ते पैरां थले, पर रख दे फरिश्ते पैरां थले, ए अजमत ने कुरान दियां। क्या बातां नबी दी शान दियां, तुम्मां पै गईयां जग ते आंदियां। क्या बातां नबी सुल्तान दियां, क्या बातां नबी दी शान दियां। कारिए कुरान दे मापिआं नूं सुन, तैनूं की मिलेगा जे औलाद नूं कुरान पढ़ा ले आई। कारिए कुरान दे मापियां नू रब सोने दे ताज पहनावेगा। कारिए कुरान दे मापियां नू रब सोने दे ताज पहनावेगा। फिर मिंबर नूरानी उचियां ते, फिर मिंबर नूरानी उचियां ते रब इज्जतां नाल बिठावेगा। लोगो इज्जतां रब उन्हां नू देंदा जे जेड़े कदर करन कुरान दियां। के बात नबी दी शान दियां, तुम पै गईयां जग ते आन दियां। मेरे तेरे पाक पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने क्यामत दा दिन होएगा, नबी भी खड़े ने, वली भी खड़े ने, सहाबा भी खड़े ने, सारी दुनिया दे लोग खड़े ने। 50,000 साल दा दिन होएगा। ऐ जेड़ा सूरज अज 9 करोड़ मील दूर है, एक मील दे फासले ते आ जाएगा। ऐ जेड़ी जमीन अज मिट्टी दी है, ए जमीन तांबे दी बन जाएगी। हत्ता के लोग अपने अपने पसीने अंदर गोते खा रहे होंगे, एवें भुजदे होंगे जिवें कढ़ाई अंदर दाने भुजदे ने। नफसो नफसी दा आलम लगा होएगा, हत्ता के इना सख्त दिन होएगा। आदम नबी तो लगे ईसा नबी तक नबी भी जवाब दे देंगे, आखन दे अज रब दे सामने असी नहीं जा सकने। लोगो इना सख्त दिन होएगा, इना सख्त दिन होएगा, लेकिन अल्लाह पाक अपनी कुदरत अली जुबान चो आवाज देंगे। अल्लाह फरमानगे मेरा कारिए कुरान खड़ा हो जा। क्या शान है, मुल पैन लगाई क्यामत नू भी दुनिया ते भी। यार उन्हां प्यौवां नू पुछ जिन्हां दे पुत्रां नू रब मुसल्ले रसूल दे छड़े ने। उन्हां दियां पग्गां उन्हां दे सिर उच्चे वेखिया कर, उन्हां दियां इज्जतां वेखिया कर। ए कारी साहब दे अबू ने, ए कारी साहब दे बाप ने, ए कारी साहब दी अम्मी है, ए कारी साहब दे भाई ने। ए कुरान दियां इज्जतां कारी नू ते मिलियां ही मिलियां ने, ओदे पूरे खानदान नू भी मिल जांदियां ने। ओए लोगो फिर कबर अंदर जाएगा, तेरा बेटा एक डाक्टर बनिया, डाक्टरी करे
करेगा, एक इंजीनियर बनया इंजीनियरिंग करेगा, एक पटवारी बनया अपने काम करेगा, एक अफसर बनया अपने काम करेगा। पर अल्लाह दी कसम जिन्नू अपनी जिंदगी अंदर कुरान पढ़ा के जाएगा, जिन्नू अपनी जिंदगी अंदर ए रब दा कुरान सिखा के जाएगा, अद्धी रात दा वेला होएगा इन्ना सफा ते आ जाएगा, ते सफा ते आके सही ते सिर सट देवेगा, आखेगा रब्बिर हमहुमा कमा रब्बा यानी सगीरा, आखेगा अल्लाह तू जानना है मेरे मापिया मेरे ते बड़े रहम कीते ने, अल्लाह जे मैं जवाना मापे कबरी चले गए ने, अल्लाह जिवें उन्हां मेरे ते रहम कीता तू उन्हां ते रहम फरमा दे। किन्ने दुआवां करनियां ने कुरान दे कारी ने, जिन्हों लंदन चो तलीम पढ़ाई आ ओनू ते पता भी नहीं पेशाब किवें करना है। और यार मैं ऐसे लोग वेखे ने, मेरी अखा ने ऐसे मंजर तके ने, बाप मरिया बेटे नू आखरी वेले बाप नू तोहफा दुआवां दा देन वाला दुआवां भी नहीं आंदियां। की औलाद कोलो लैके चले हैं, जिंदगी कमा कमा के मर गए हैं, औलाद ने सिला ए दिता है जनादा पढ़न लग्या दुआवां पढ़ के भी अलविदा नहीं कीता, आंदियां ही नहीं। यार उस बाप दी शान की होएगी, उस बाप दा मुकाम की होएगा, मैयत बाप दी पई होवे ते पुत्र जनादा पढ़ा के रब कोलो रो रो के दुआवां करदा होवे, उस बाप दा की मुकाम होएगा। मैं ते तू कुरान दी इज्जत ना कीती, कुरान दा मुकाम ना समझिया, अब वेख इज्जतां किवें मिलन गियां। आमीना दे लाल फरमांदे ने अल्लाह आवाज दे के कहणगे मेरा कारी है कुरान खड़ा हो जा, नाल कारी भी खड़ा होवे ते कारी है कुरान दा मां ते प्यो भी खड़े हो जान, जेड़ियां इस्तां कारी नू मिलनियां ने ओ ते मिलनियां ही ने। लोग अल्लाह अपनी कुदरत आले हत्थां दे नाल एक डब्बा खोलनगे, एक डब्बा बड़ा कीमती जा अल्लाह अपने कुदरत आले हत्थां नाल खोलनगे, ओदे विचों दो सुनहरी ताज दो नूरानी ताज अल्लाह कढ़नगे, अपने हाथ नाल एक मां दे सिर ते रखनगे, एक बाप दे सिर ते रखनगे। लोग नबी भी मुंह अंदर उंगलियां पा लेंगे, पता नहीं नबियां दा जोड़ा, पता नहीं नेक शहीदां दा जोड़ा, ए पता नहीं कौन लोग ने आवाज आएगी, ओए लोग ए नबियां दा जोड़ा नहीं, ए किसे नबी दा मां बाप नहीं, ए ओ बंदा जेड़ा सारा दिन टोकरियां चुकदा सी, जेड़ा सारा दिन मेहनत मजदूरियां करदा सी, सारा दिन आप ते तिहाड़ियां करदा सी, पुत्र नू कुरान दा कारी बना छड़िया सुन, ए ओ बंदा ए मेरे कारी ए कुरान दा मां ते बाप ने। अल्लाह अपने हाथ नाल दो ताज एक मां दे सिर ते एक बाप दे सिर ते रखणगे। हदीस दे अल्फाज ने ज़ौहु मिन ज़ौइ शम्सी, ओ ताज किन्ने रोशन वाले होणगे, किन्नी रोशनी उन्हां ताजां दी होएगी। आमीना दे लाल फरमांदे ने उन्हां ताजां दी रोशनी दा मुकाबला आसमान ते चमकन वाला सूरज भी नहीं कर सकेगा। जेड़े तैनूं मिलणगे जे औलाद नू पढ़ावेगा फिर कुरान भी आ जाएगा, रोजा भी आ जाएगा, अल्लाह दे सामने कुरान भी सिफारशां करेगा, आखेगा या रब्बे जिद या रब्बे जिद, अल्लाह इनू होर इज्जतां दे, अल्लाह इनू होर शाना दे। कुरान आखी जाएगा रब दिती जाएगा, ओए हशर दा दिहाड़ा सख्त दिल घबरावना, हशर दा दिहाड़ा सख्त दिल घबरावना, बीवी बच्चियां ओथे कम नहीं आवना, ओए हशर शरदा दिहाड़ा सहत दिल घबरावना, मां प्यो भैना भाइया ओथे कम नहीं आवना। पर रोजा ते कुरान आ, जिंदे तो तू दूर हो गया, रोजे तो भी गया ते कुरान तो भी गया, पर रोजा ते कुरान आवे जावे जिंद कोल दा, माहे रमजान आया रहमतां थी झूलदा, रोजा ते कुरान
कुरान आखर बंदिया कबरावी ना असी तेरे नाल हां कोई गम खावी ना रोजा ते कुरान आखर बंदिया कबराई ना असी तेरे नाल हां कोई गम खाई ना मौला दे कोल जाके रोजा पहले बोलदा माहे रमजान आया रहमतां थी झूलदा ओए लोगो रोजा की आखेगा रोजा खे मौला इने कदर मेरा पाया सी यारी लई नाल मेरे दगा ना कमाया सी रख के ते रोजा कम कीता नहीं फजूल दा माहे रमजान आया रहमतां थी झूलदा ओए लोगो कुरान फिर आखेगा कुरान भी सिफारशां करेगा लोग फिर कहणगे वेखो नी सईओ वेखो एक अरबी जवान नी वेखो नी सईओ वेखो एक अरबी जवान नी हस हस गल्लां करदा नाल रहमान नी कान ला सुनो लोगो केड़ा ए माहिया चिट्ठी आसमानो अहमद सरवर नू आई अल्लाह की दुआ है अल्लाह मैनू तुसानू कुरान दा सच्चा प्यार नसीब फरमाए अल्लाह अमल वाली जिंदगी नसीब फरमाए व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।